गुड मॉर्निंग मैडम। वेरी गुड मॉर्निंग। एलेक्ट कॉफ सिरप। खांसी आने पर मुझे ही नहीं, सामने वालों को भी तकलीफ होती है। इसके लिए सुपरहिट इलाज एलेक्ट कॉफ सिरप। मैं हमेशा दो चीज नहीं भूलूंगी, मेरे फैंस और एलेक्ट कॉफ सिरप। खांसी और गले में खिचखिच के लिए सुपरहिट इलाज एलेक्ट कॉफ सिरप। गुड मॉर्निंग मैडम। वेरी गुड मॉर्निंग। एलेक्ट कॉफ सिरप। मैं हमेशा दो चीज नहीं भूलूंगी, मेरे फैंस और एलेक्ट कॉफ सिरप। खांसी और गले में खिचखिच के लिए सुपरहिट इलाज एलेक्ट कॉफ सिरप। गुड मॉर्निंग मैडम। वेरी गुड मॉर्निंग। एलेक्ट कॉफ सिरप। मैं हमेशा दो चीज नहीं भूलूंगी, मेरे फैंस और एलेक्ट कॉफ सिरप। खांसी और गले में खिचखिच के लिए सुपरहिट इलाज एलेक्ट कॉफ सिरप। मैं हमेशा दो चीज नहीं भूलूंगी, मेरे फैंस और एलेक्ट कॉफ सिरप। खांसी और गले में खिचखिच के लिए सुपरहिट इलाज एलेक्ट कॉफ सिरप। नमस्कार भाइयों और बहनों। मैडम कुछ दवा चाहिए? नहीं, एलेक्ट कॉफ सिरप। मेरे पास एलेक्ट कॉफ सिरप है। जैसा आपका भरोसा मुझ पर है, वैसा ही मेरा भरोसा एलेक्ट कॉफ सिरप पर। तालियां मेरे लिए नहीं, एलेक्ट कॉफ सिरप के लिए। खांसी और गले में खिचखिच के लिए सुपरहिट इलाज एलेक्ट कॉफ सिरप। नमस्कार भाइयों और बहनों। एलेक्ट कॉफ सिरप। जैसा आपका भरोसा मुझ पर है, वैसा ही मेरा भरोसा एलेक्ट कॉफ सिरप पर। तालियां मेरे लिए नहीं, एलेक्ट कॉफ सिरप के लिए। खांसी और गले में खिचखिच के लिए सुपरहिट इलाज एलेक्ट कॉफ सिरप। नमस्कार भाइयों और बहनों। एलेक्ट कॉफ सिरप। जैसा आपका भरोसा मुझ पर है, वैसा ही मेरा भरोसा एलेक्ट कॉफ सिरप पर। खांसी और गले में खिचखिच के लिए सुपरहिट इलाज एलेक्ट कॉफ सिरप। भाइयों और बहनों। एलेक्ट कॉफ सिरप। खांसी और गले में खिचखिच के लिए सुपरहिट इलाज एलेक्ट कॉफ सिरप। खांसी और गले में खिचखिच के लिए सुपरहिट इलाज एलेक्ट कॉफ सिरप। खांसी के लिए सुपरहिट इलाज एलेक्ट कॉफ सिरप।